फ्री में सब्सक्राइब कीजिए हमारे इस यूट्यूब चैनल टेक्निकल लाइफ को और प्रेस कीजिए इस बेल आइकॉन को ताकि आपको मिले हमारे लेटेस्ट वीडियोस सबसे पहले। दोस्तों, टाटा मोटर्स ने टियागो NRG को भारतीय बाजार में लॉन्च कर दिया है। दोस्तों, इसमें कोई मैकेनिकल चेंज नहीं किया गया है और इसे 1.2 लीटर पेट्रोल और 1.05 लीटर डीजल इंजन वेरिएंट में लॉन्च किया गया है। चलिए दोस्तों, इनके इंजन पे नजर डालते हैं। दोस्तों, इसमें पहला 1.2 लीटर 1199 सीसी 3 सिलेंडर वाला पेट्रोल इंजन दिया गया है जो कि 85 bhp की पावर और 114 nm के टॉर्क को जनरेट करने की क्षमता रखता है। साथ ही कंपनी ने पेट्रोल वेरिएंट इंजन को पावर देने के लिए इसको 5 स्पीड मैनुअल गियरबॉक्स से लेस किया है। वहीं दूसरा 1.05 लीटर 1047 सीसी 3 सिलेंडर वाला डीजल इंजन दिया गया है जो कि 70 bhp की पावर और 140 nm के टॉर्क को जनरेट करने की क्षमता रखता है। दोस्तों, साथ ही कंपनी ने डीजल वेरिएंट इंजन को पावर देने के लिए इसको 5 स्पीड मैनुअल गियरबॉक्स से लेस किया है। दोस्तों, इसकी फ्यूल टैंक कैपेसिटी 35 लीटर की दी गई है। दोस्तों, वहीं टियागो पेट्रोल वेरिएंट का कर्व वेट 1017 किलो और डीजल वेरिएंट का कर्व वेट 1085 किलो का दिया गया है। माइलेज की बात करें तो दोस्तों, इसकी हाईवे माइलेज 23.1 किलोमीटर प्रति लीटर की दी गई है। वहीं इसकी टॉप स्पीड 150 किलोमीटर प्रति घंटे की दी गई है। साथ ही इसकी ग्राउंड क्लियरेंस 180 mm की दी गई है। और दोस्तों, इसमें 4 स्पोक वाले एलॉय व्हील्स दिए गए हैं। दोस्तों, टियागो NRG में हैचबैक रेंज के लिए एक टच स्क्रीन म्यूजिक सिस्टम दिया गया है। वहीं सेफ्टी के लिए पेट्रोल व डीजल वेरिएंट दोनों में ही ABS व EBD के साथ ड्यूअल फ्रंट एयरबैग दिए गए हैं। दोस्तों, इस कार में फॉलो मी होम हेडलैम्प्स, ड्राइवर सीट बेल्ट रिमाइंडर और इसके साथ साथ कॉर्नर स्टेबिलिटी कंट्रोल भी दिया गया है। और दोस्तों, दोनों वेरिएंट्स को कंपनी ने 3 कलर्स के ऑप्शन में लॉन्च किया है जो कि इस तरह से हैं: कैनियन ऑरेंज, मालाबार सिल्वर और फूजी वाइट। कीमत की बात करें तो दोस्तों, पेट्रोल वेरिएंट की दिल्ली में एक्स शोरूम कीमत 5,49,995 रुपए रखी गई है और डीजल वेरिएंट की दिल्ली एक्स शोरूम कीमत 6,31,995 रुपए रखी गई है। दोस्तों, इसी तरीके की अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और साथ ही लाइक और शेयर भी कीजिएगा। दोस्तों, चलते हैं, अपना ख्याल रखिएगा।